हेलो, तो चलिए बहुत प्यारा सा फ्रिज मैग्नेट बनाते हैं। उसके लिए सबसे पहले मैंने मोल्डेड क्ले लिया है, उसको अच्छे से बेल लीजिए। अब सबसे पहले मैं यहाँ पे चॉपिंग बोर्ड बना रही हूँ, फिर छोटी सी एक सॉसर, फिर एक कप बना दूँगी, इस तरह से हैंडल अटैच कर दूँगी। अब मुझे बनाना सैंडविच, तो 2 ब्रेड को ऐसे से मैंने कर लिया है। अब चलिए इनको अच्छे से पेंट करते हैं, पहले ब्राउन, फिर हल्का हल्का वाइट स्ट्रोक दे देंगे, वुडन कलर हो जाएगा। सबको वाइट पेंट करके हल्का हल्का हाईलाइट कर देंगे ब्राउन से। और चलिए अब चाय का कलर, कॉफ़ी बना रहे हैं, कॉफ़ी का कलर बना देते हैं, छोटी छोटी सी डिटेलिंग ऐड कर देंगे। और उसके बाद सबको अच्छे से वार्निश से कम्प्लीटली सील करेंगे। और ये पीछे मैग्नेट लगा के फ्रिज मैग्नेट बन गया। अच्छा ठीक है, बाय बाय, लाइक ज़रूर करिएगा।